اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. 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 اللهم إنك وعليكم السلام ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. شعور سے کہیے الحمد لله على نعمة الإسلام والحمد لله على نعمة الهداية. آج ہم جس موضوع پہ بات کرنے والے ہیں وہ ہے خود کو نہیں بلکہ اپنے گھر والوں کو روکنا، سستی سے روکنا، ہوموسیکشوالٹی سے روکنا. دوسرے لفظوں میں کہہ دیتی ہوں کہ بچوں کی جنسی تربیت کیسے کی جائے. Recording in progress. اپنی اور اپنے شوہر یا شوہر بیوی ان کی نظروں کی حفاظت کیسے کی جائے. یہ بات سن کر یقیناً آپ ایک دم تو چونک ہی گئے ہوں گے کہ آج ہم اتنی بڑی بات سننے والے ہیں. تو یہ سچ ہے کیونکہ وقت کے ساتھ جو بے حیائیوں کے اور گندگی کے اور ولگیریٹی کے اور نیوڈیٹی کے طوفان کا ہم شکار ہیں یا اس سمندر میں ہم ڈبوئے جا رہے ہیں، اس وقت اس دعا کی اہمیت سے کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا. کسی نہ کسی طرح یہ پلیگ، یہ وبا، خرابی ہمارے گھروں میں آ چکی. وہ گھروں میں نہ بھی آئے تو ہمارے بچوں کے تعلیمی اداروں میں، ہوسٹلز میں، اور اوور آل تو پوری دنیا کا اس وقت ایجنڈا ہی یہی ہے. اس طریقے سے حقوق سمجھ کر ایسے لوگوں کو آگے لایا جا رہا ہے کہ گویا کہ یہ بنیادی انسانی حقوق میں سے ایک حق ہے، لوگوں کو فری سیکس پہ ڈال دیا جائے اور اس کو نارمل کہا جائے، اور اس کے بارے میں یہ گمان کہ جی یہ تو حق ہے اور دوسروں کا حق مارا جا رہا ہے. تو یہ کچھ تو بہرحال یہ میں نے آپ کو ٹاپک دیا ہے آج کا، اس کے بعد اب آپ ڈیسائیڈ کریں گے کہ آپ کو آگے سننا ہے کہ نہیں سننا اور دوسروں کو سنوانا ہے کہ نہیں سنوانا. آئیے شروع کرتے. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. سحور سیشنز 24، اور آج کل ہم اس میں مناجات انبیاء کر رہے ہیں. انبیاء کرام کون تھے؟ جو اپنے دور کے چنے ہوئے لوگ تھے. اللہ نے ان کو جس دور میں بھی بھیجا اس دور کی سب سے بڑی برائی، سب سے بڑی خرابی کو انہوں نے ایڈریس کیا. انہوں نے لوگوں کو میٹھا میٹھا دین نہیں دیا، صرف وہ باتیں نہیں کی جو لوگ سننا چاہ رہے تھے، بلکہ انہوں نے لوگوں کو وہ دیا جو وقت کی ضرورت تھی. اور یہاں بھی سے لکھ لیجئے، اگر وہ ایسا نہ کرتے، لوگوں کی مرضی کا دین دیتے جو لوگ چاہتے ہیں بس وہی کرتے، تو وہ معاشرے کے سب سے زیادہ محبوب اور پیارے لوگ ہوتے. صرف وہ باتیں نہیں، لوگ ان کے لیے راستوں میں پھول بچھاتے، کیونکہ انبیاء کرام اپنی ذات سے اخلاقی طور پہ بہت بلند ہوتے تھے اور ان کا بلند ہونا اس چیز کو ثابت کرتا تھا کہ اللہ نے ان کو اچھا اخلاق دیا. لیکن ان کی یہ بات لوگوں کو پسند نہیں ہوتی تھی کہ آپ ہمارے رنگ میں بھنگ کیوں ڈالتے ہیں. آج کی زبان میں ہم جو چاہتے ہیں ہمیں ویسا کیوں نہیں کرنے دیتے؟ تو انشاءاللہ اس پہ ہم بات کریں گے آگے، لیکن سب سے پہلے کچھ باتیں
اس اشرے سے متعلق جس سے آپ اور میں اس وقت گزر رہے ہیں، اور یہ خوبصورت سے دن ایسے لگ رہا ہے کہ برف کی طرح پگھل رہے ہیں. شروع میں آئس کریم بڑی سخت ہوتی ہے، کوئی نیا فریش کپ جو آپ کے ہاتھ میں آئے ذرا اس کو چوچیے، بلکہ اتنا سخت ہوتا ہے کہ وہ چمچ سے ٹوٹتا ہی نہیں، اور اللہ رحم کرے پلاسٹک کی چمچوں سے، نقلی چمچوں سے کھا رہے ہوں، کوئی پیش کر دے تو کبھی چمچ بھی ٹوٹ جاتی ہے اور وہ آئس کریم نرم نہیں ہوتی. بالکل اسی طرح سے بعد میں جب وہی چیز تھوڑی سی نرم ہوتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ دودھ بن جاتی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ رمضان جب آتا ہے اس سے پہلے شوق بھی ہوتا ہے، ذرا سا خوف بھی ہوتا ہے، تھوڑی سی فکر بھی لگی ہوتی ہے، اور اس طرح سے ایک انسان گھبرا رہا ہوتا ہے کہ اللہ خیر ہو، کانشیسنس بھی ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے، آہستہ آہستہ پگھل جاتی ہے. تو جب بھی رمضان کے شروع کے 10 دن تک گزرتے ہیں، شروع میں سخت ہوتا ہے، آہستہ ذرا سی ہم ڈھیلے ہونے لگ جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد پھر ایک وقت آتا ہے کہ ہم بالکل الٹی گنتی گننے لگ جاتے ہیں کہ اب یہ ہوگا اور اب وہ ہوگا، اور نتیجہ کیا نکلتا ہے ہم سب جانتے ہیں اس چیز کو. بالکل اسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم سب آج ایک نیت تو کریں، ایک دعا تو کریں کہ میرے مالک تو مجھے توفیق دے کہ میں اپنی زندگی کی ان گزرتی ہوئی گھڑیوں کا حق ادا کر سکوں. دیکھیں رمضان آیا چلا جائے گا، ہم بھی آئے ہم بھی چلے جائیں گے، تو رمضان کا آ کے جانا ہمیں اس دنیا سے آ کر جانے کی سوچ دیتا ہے. تو ایک جم لکھ لیجئے، جینے والوں کو جانے کی تیاری کرنی چاہیے. جی، ساری زندگی اس دنیا کے ساتھ سیٹ ہوتے میں گزر جاتی ہے، اور جب ذرا سی سیٹنگ ہوتی ہے تو پھر یہاں سے کوچ کا نقارہ لگ جاتا ہے، اور پھر ان راتوں کو جن سے ہم گزر رہے ہیں اس کو تو اللہ نے اور بھی اہمیت دی. ان کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ کے بہت سارے وعدے ہیں. آپ کسی بھی بزنس کے ناطے سے اپنی زندگی میں کوئی بھی چیز جو سوچی سنی ہے اس کو ذہن میں لائیں نا، تو آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ یہ سیزن کے دن ہیں. دکانداروں کا سیزن ہوتا ہے، آموں کا سیزن ہوتا ہے، گرمی سردی میں کپڑوں والوں کا کچھ نہ کچھ سیزن ہوتا ہے، حج پہ حج والوں کا سیزن ہے نا. اس وقت آپ کا میرا یہ سیزن چل رہا ہے، اور سیزن کے دنوں میں جو سو جاتا ہے نا، پھر آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ اس کے پورے سال کی کوششیں اور بعد والی محنتوں کا کیا فائدہ. تو یہ رمضان جو ہے نا، یہ بیج ڈال رہا ہے آپ کے میرے دلوں میں، اس سے کبھی بھی اپنے آپ کو پیچھے نہ کیجیے. جتنا زیادہ آپ اس کے اوپر اپنے دل دماغ کو لگائیں گے، انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اور پھر آپ اس چیز کو بھی اپنے دل اور دماغ میں رکھیں کہ جتنا زیادہ آپ اور میں آج کے دور کے لائف سٹائل کو سامنے رکھ کر دیکھیں، تو یہ چیز ہمارے لیے بڑی اہم ہے کہ ہم ان دنوں میں اپنے آپ کو دنیا کی بہت ہی زیادہ جو اٹریکشنز کہہ لیں، کشش ہے، جن چیزوں میں لوگ کھوئے رہتے ہیں، پڑے رہتے ہیں، اس سے وقتی طور پہ دور کرے. دیکھیے ہمارے ہاں اعتکاف کا بھی بہت رجحان ہے، لوگ خوشی خوشی اعتکاف کرتا چاہتے بھی ہیں اور کرتے بھی ہیں، لیکن بعض دفعہ ہوتا کیا ہے کہ جب بھی کبھی اعتکاف کا موقع نہ ملے تو اداس ہوتے ہیں. تو آپ ایک چھوٹی سی چیز لے لیجیے کہ مسنون اعتکاف نہیں کر سکے، جس کی کچھ پابندیاں ہیں، کچھ ان کے ریچولس ہیں، مسجد میں ہے، 10 ہی دن کا ہے یا 9 کا ہے، 19, 20 یعنی 20th کو تیاری کر کے عصر سے لے کر آپ اپنی جگہ پہ اگر مغرب سے پہلے پہنچ جاتے ہیں تو پھر آپ نے چاند دیکھ کر ہی نکلنا ہے، یہ تو بات سچ ہے. لیکن اگر آپ سے یہ مس ہو گیا یا آپ کے سرکمسٹانسز نہیں ہیں، گھر میں بزرگ ہیں آپ کو ان کی ٹیک کیئر کرنی ہے، بچوں والی مائیں بیچاری کیا اعتکاف کریں گی، تو آپ یہ ضرور کیجئے آج اپنے لیے ایک چھوٹی سی ٹپ لے، بلکہ جو ہماری ڈیلی ٹپ ہے اس میں سے ڈے نمبر 4 کے ناطے سے وہی لے لیتے ہیں کہ امام کے ساتھ شروع سے آخر تک رہنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس میں بہت ہی خوبصورت طریقے سے
इस बात की अहमियत बताई गई कि जो बंदा रात को नमाज शुरू करे तो इमाम के साथ करे, फिर जब तक वो इमाम नमाज पढ़ता रहे, यानी पहले फ़राइज़ होंगे, फिर उसके बाद सुन्नतें होंगी, कभी कभी बीच में इमाम कुछ आजकल खुतबा भी देते हैं, छोटे खुतबे से मुराद ये कि उनका छोटा सा एक खातिरा होती है, कभी पारे का खुलासा होता है, वो भी सुने, और कुछ तो वितर पढ़ाते हैं। जब तक इमाम फारिग नहीं होता, वहां तक रहने वाले को बहुत बड़ी खुशखबरी दी गई है। इन सारी चीजों को सामने रखते हुए हम भी नियत करें कि कोई एक जगह जहां आप जाते हैं, मस्जिद आपके करीब है, वहीं रहें। बस दफा मैंने फील भी किया, शौक तो मुझे भी था, होता भी है, एक एक दिन इधर उधर जाने के बाद जब से एक जगह एक मस्जिद में बैठ कर स्टेबिलिटी के साथ नमाज पढ़ी, फहम भी बढ़ गया, लज़्ज़त भी आई, और एक ही इमाम के साथ ना पेस बन जाता है। तो आज एक चीज को सामने रखिए, ईशा की जमात मिस नहीं करनी। हालांकि अगर आप कभी बाद में जाकर एंटर हो तो आप कर लेंगे, लेकिन वो जो बात है ना आपकी के फ्राइज नहीं, यानी मिसाल है कि अगर आप कभी देर से जाते हैं ना, उसका बल्कि आज आपको तरीका बता देती हूँ। कभी कभी तकलीफ हो रही होती है कि हमारी बहनों को चूंकि राह रास्त इन छोटी छोटी चीजों का नहीं पता होता ना, तो लेट आए ना तो अपनी नमाज शुरू कर दी, फर्ज के जमात निकल गई, अब इमाम साहब तरावी बढ़ा रहे हैं या लेक्चर शुरू कर चुके हैं या कोई टाइम दिया हुआ है उन्होंने सुन्नतों का, तो लोग फौरन ही आते ही जल्दी जल्दी क्या करते हैं, नमाज शुरू कर देते हैं। क्या है जी, मेरे फर्ज निकल गए हैं, मुझे फर्ज पढ़ने, फिर वो जाहिर है उतने में कभी 2 रकत चली जाती तरावियों की, कभी 4 चली जाती, फिर उसको पढ़ते हैं। तो ऐसा ना कीजिए। तो आज की बात नोट करिए, अल्लाह ना करे आपको देर हो, लेकिन हो सकती है घर वाले दूर हैं, कुछ हैं, घर में कोई मसला था, अब आप मस्जिद में गए तो इमाम साहब पहली तो बात है कि नमाज शुरू करा चुके। अब यहाँ बड़े अहम नुक्ते की तरफ इशारा है, जरा सा इस पे आप तवज्जो रखिएगा। इमाम आपकी पहली रकत निकल गई तो हम कैसे नमाज में शामिल हों, इसको समझ लीजिए। इमाम साहब जो कर रहे हैं मुक्तदीन के साथ, आप मस्जिद में एंटर हों, अल्लाह अकबर कहकर, यानी स्टार्ट को जिसको आप तकबीर तहरीमा कहते हैं, ये मस्ट है, ये एंट्री, ये किए बगैर अगर रुकू में चले गए ना तो आप तो अभी एंटर ही नहीं हुए नमाज में। अल्लाहु अकबर, बस ये कहा, विद इन 1 और 2 सेकंड फिगर आउट होगा, आपको सामने दिख भी रहा होता है ना कि इस वक्त बाकी लोग क्या कर रहे हैं, आप भी वही करें। वो रुकू में है, आप रुकू में चले जाएं, वो सजदे में, आप अल्लाह अकबर कहकर डायरेक्ट सजदे में चली जाएं, ये नहीं कि आप पहले रुकू करेंगे, नहीं, आप सजदे में चले जाएं। बिलफर्ज वो तशहुद में, जाहरी बात है कि 2 रकतों के बाद का तशहुद होगा, आप उसमें चली जाए। अब इसके बाद आपकी नमाज इमाम साहब की नमाज के ताबे है, इन नमजुइलल इमामु लियुतम बिही, इमाम तो मुकरर ही इसलिए किया जाता है कि उसकी पूरी की पूरी इताअत की जाए। जो लियुतम है ना, ये लफ्ज इमाम में ही है छुपा हुआ, यानी फॉलो किया जाए। बस अब सुकून से, शरह सदर से उनके साथ नमाज पढ़िए। जब इमाम सलाम फेरे उस वक्त तक, ये नहीं कि आखिरी रकत पे आ गए और आपको समझ आ गया है कि अब इन्होंने इसके बाद सलाम फेरना है, नहीं, आपने उनके सलाम फेरने तक अपने आप को ऐसे समझना है कि अभी तक आपका उनका कनेक्शन था। जैसे अभी क्लास हो रही है ना तो आप बैठकर सुन रहे हैं, अब जब आपकी क्लास खत्म होती है, आपके उस्ताद कहते हैं अच्छा अब इजाज़त दीजिए, आपकी सिस्टर्स कहती हैं कि हम अब इसके बाद बस क्लास को क्लोज करें ना, उसके बाद एक किस्म की आपको छुट्टी मिल गई ना कि आप लोग जा सकते हैं, फिर आप खड़े हों, दोबारा स्टैंड लीजिए, अब आप फिगर आउट करें। मुझे बहुत ही ईजी लगती है ये टिप, अगर लोग इसके ऊपर गौर कर लें कि कैसे रखते हैं, काउंट करें क्या हुई क्या नहीं हुई। इसको बहुत सिंपल तरीके से समझिएगा, जहन में सोचिए आपने कितनी दफा सूरत फातिहा पढ़ी, बस इतनी रखते आपकी हो गई। अगर आप किसी ऐसी रकत में एंटर हुए कि इमाम साहब बिल्कुल रुकू में जाने के करीब थे, आप क्या करें, बिस्मिल्लाह अल्लाह हु अकबर सुभान अल्लाह, कुछ भी ना पढ़े ना अल्लाह अकबर, अगर आपको फील हो रहा है कि आपको ज्यादा देर होगी ना, आप सूरत फातिहा शुरू कर दें, ठीक है। जब आप सूरह फातिहा शुरू कर देंगे ना,
तो उससे क्या फायदा होगा कि आप सूरत पढ़ रहे हैं, बिलफर्ज इमाम साहब उस वक्त सूरत अखलास पढ़ रहे, कोई और कोई बात नहीं, आप सूरह फातिहा पढ़ लें। अगर आपको इतना मौका मिल गया कि आपकी सूरत फातिहा पूरी हो गई, फिर इमाम साहब रुकू में गए, अल्हम्दुलिल्लाह आप भी जाइए, ठीक है। और जो रकतें रह गई एंड पे, फिगर आउट किया आपने कि मेरी 3 दफ़ा सूरह फातिहा हो गई थी, कोई बात ही नहीं है। अब आप क्या करेंगे, खड़े होंगे, अब आपने अज्यूम क्या करना है कि मैं चौथी रकत में हूँ, क्योंकि 3 आपकी हो गई, अब ये आपकी फोर्थ है। बस अब इससे ज्यादा मैं नहीं देना चाह रही इस वक्त, क्योंकि ये जहर है कि हमारी तफहीम सुन्ना नहीं है कि हम सुन्नत की रोशनी में नमाज को लें, तो आप फिर उसके बाद पूरा अपना वो करके सलाम फेर लें। आपको लगा आपने 3 नहीं 2 दफा पढ़ी, तो अब आप तीसरी में, जो ही आप तीसरी रकत पढ़ लेंगे ना, फिर चौथी में दोबारा खड़े होंगे, कई दफा 3 3 तशहुद हो जाते हैं, आपको पता है, सूरत रमजान मगरब की नमाज में। और कभी आपके तशहुद की तरतीब बदल जाती है, तो बहरहाल आज इस चीज से जरा सा अपने आप को हम क्लोज करें। और वो क्या है कि हमने इमाम के साथ शुरू करनी है और इमाम के साथ ही रुकना है। आगे चलते हैं, आज जिस बुराई और जिस बेहयाई की तरफ हम बात करने वाले हैं थोड़ी देर से, उस बचने के लिए सबसे पहली बात अल्लाह से कहिए कि अल्लाह इस गंदगी, इस बेहयाई और इस बद किरदारी से मैं और मेरे घर वाले बच ही नहीं सकते जब तक कि तू ना चाहे। तो आज का कलेमा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, ये मुरादें पूरी करवाने वाले असकार में से है। ये उनमें से है कि जिसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे फरमाया, तिर्मिज़ी की रिवायत है 3581, अन साद इब्ने उबादता अन अबाहु दफाहु इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यखदुमुहु قال فمر بي النبي صلى الله عليه وسلم وقد صليت فضربني برجله الحمد لله برجله وقال، یہاں سب الفاظ ہیں اللہ کے نبی کے، الا ادلك على باب من ابواب الجنه قلت بلى قال لا حول ولا قوه الا بالله। साद बिन उबादा कहते हैं कि मैं नमाज पढ़कर बैठा ही था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुजरे, आपने अपने पैर से मुझे अपनी तरफ मुतवज्जह करने के लिए एक ठोकर लगाई, जैसे कोई सोया और आप खड़े हैं, तो आप पाँव के नाखून से या बड़े प्यार से मोहब्बत से उसको थोड़ा सा तवज्जो देते हैं ना, तो जब जरा सा इनकी होश कायम हुई तो कहा, अब जरा अंदाज देखिए और आप भी किसी सोए हुए बंदे को ऐसे उठाया करें, हम तो चीखो पुकार शुरू कर देते हैं ना, तो ये सही रवैया नहीं। बड़े मोहब्बत और प्यार से क्या कहा, क्या मैं तुम्हें जन्नत के दरवाजों में से एक दरवाजा ना बताऊं, ये है अंदाज। प्रोवोक कीजिए अपने बच्चों को, अपने घर वालों को जन्नत की रग़बत दिलाइए, उनको गुनाहगार ना करें, उनको ऐसी चीज़ों में ना डालिए कि जिसकी वजह से वो मजीद गुनाहगार हो जाएं। तो शौक ये बहुत ज़रूरी है दिलाना, तो जब बंदे के अंदर शौक आ जाता है ना, फिर आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद उसके लिए रास्ते बनते हैं। तो खैर, जब इन्होंने कहा क्यों नहीं अल्लाह के नबी मुझे बताइए, तो आपने फरमाया वो है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला। ये बहुत ज़रूरी है कि लोगों को ये पता चल जाए कि ताकत सिर्फ अल्लाह ही के पास है। तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला पढ़ना, इस कलमे की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से सहाबा को ताकीद फरमाई और इसे जन्नत का खजाना भी करार दिया। शर्त यह कि आप इस जिक्र को हमेशा करें, इस पर मदावमत करें। जब आप ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला कहेंगे ना, तो आप अल्लाह ताला का लुत्फ व करम और उसकी इनायत और उसके फजल को महसूस करेंगे। अब हमारे यहाँ ये कब बोलते हैं, जब कोई नागवार चीज दिखी, ये भी एक अजीबो गरीब सी बात है। अब आपने कोई भी नागवार चीज देखी और आप कहते हैं ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, तो हमारे जहनों में इस कलमे के साथ हुआ क्या,
थोड़ी सी नेगेटिविटी आ गई। इसी से आप कहेंगे ना कि ला हौला वाला कुव्वत इल्ला बिल्ला, पढ़ने की आज हमें टिप मिली है, तो वो कहेंगे लो जी ये क्या बात है, ये तो खराबी है, ये तो वो राह है, ये वो है। तो इससे बचने के लिए आप समझिए ला क्या है, तवज्जो ने ला नहीं, ये वही ला है जो कलमे के शुरू में भी है। हमारा दीन कई जगह हमें निगेशन के जरिए से भी सिखाता है। हॉल क्या है, ये वही लाहौल है जिसको माहौल कहते हैं। और 2 दिन पहले हजरत नूह के बेटे के किस्से के दौरान हमने क्या पढ़ा, हाइल हो गई। हाँ, सूरत अल अराफ में कल के सेशन में भी हमने सुबह में और परसों में भी पढ़ा था, वल्लाहु यहूलु बैनल मरी व कल्बी। तो बस इसी सारे को सामने रख लीजिए, अल्लाह ताला ने इसमें हमें क्या बता दी कि घेरा होना। माँ मैंने जो हॉल गिर्द होता है, अराउंड सराउंडेड, ये सारे लफ्ज इंग्लिश के इसको सपोर्ट करेंगे, जो इनके गिर्द होता है क्या उसमें से, इल्ला मगर अल्लाह, हौला वला कुव्वता, नहीं घेरने वाली कोई कुव्वत मगर अल्लाह सुबहान ताला की। तो इंशाल्लाह इसको पढ़ेंगे। आज की हमारी शख्सियत अंबिया कराम में से हजरत लूत अलैहि सलाम है, और उनकी दो दुआएं हमें जो कुरान पाक में मिलती हैं उसको थोड़ा सा समझेंगे। हजरत लूत कौन थे? हजरत लूत अलैहि सलाम अल्लाह थे, इब्राहिम अलैहि सलाम के भतीजे थे, इराक में शहर बाबुल के रहने वाले थे। बाद में हजरत लूत अलैहि सलाम मुल्क शाम में एक शहर उर्दन में मुकीम हुए, आज तो जॉर्डन के नाम से भी एक पूरा मुल्क है ना, उस वक्त एक शहर था ये। कौमों की तारीख पढ़ें तो आपको ये सारी चीजें समझ आती हैं। ये वहां बहरहाल मूव हुए थे। अल्लाह के चुने हुए बंदों में से एक बंदा था। इनकी कौम में जो नाफरमानियां थी, जो उनके हालात थे, आइए जरा कुरान पाक की चंद आयात की रोशनी में उसको समझते हैं। सूरत अल आराफ की अगर आप आयत नंबर 81 देखें तो उसमें इस कौम का तذکرہ किन अल्फाज में हुआ, वलूतन इस क़ाल लिकौमिही अतातून अल्फाहिशता मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिम मिन अल आलमीन इन्नकुम लतातून अर्रिजाल अश्शहवा शहवत मिन दूनिन निसा बल अंतुम कौमुम मुसरिफून। और हमने लूत अलैहिस्सलाम को भेजा, जब इसने अपनी कौम से कहा क्या तुम खुली बेहयाई का काम करते हो जो तुमसे पहले किसी ने नहीं किया दुनिया में, तुम औरतों को छोड़कर मर्दों से अपनी ख्वाहिश पूरी करते हो, बल्कि तुम हद से गुजर जाने वाले लोग हो। अब आप देखिए कि कितना क्लियर मैसेज है नबी का। अब कौम का जरा बड़ा ही अजीबो गरीब सा जवाब सुनिए, क्या कहा कौम ने, वमा खाना जवाब कौमी ही इल्ला अन कालू अखरिजूहुम मिन करियतिकुम इन्नहुम अनासुन यततहरून। तो इन मगर इसकी कौम का जवाब इसके सिवा और कुछ ना था कि इन्हें अपनी बस्ती से निकाल दो, यानी थ्रेट दे रहे हैं तुम्हें डिपोर्ट कर देंगे, तुम्हें यहाँ रहने नहीं देंगे, तुम हमारे इन कामों के ऊपर तनकीद क्यों करते हो। ये लोग बड़े पाकबाज बनते हैं, यानी इनका हाल क्या है जी, अपने आप को तो बड़े नेक समझते हैं। अब कौम के इस बुरे जवाब के बदले में अल्लाह सुबहाना ताला ने क्या कहा, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की दुआ यानी उनके कहने के मुताबिक, फन जई ना हुआ लहु इल्लम रातहु, क्या हुआ, और हमने लूत अलैहिस्सलाम को भेजा, सूरत अनकबूत की आयत 29 में आता है, और हमने लूत अलैहिस्सलाम को भेजा जबकि इसने अपनी कौम से कहा तुम तो वो फुहश काम करते हो जो तुमसे पहले दुनिया वालों में से किसी ने नहीं किया। नोट कीजिएगा, बिल्कुल एक नई मिसाल कायम की थी इस कौम ने बेहूदगी की, एक ट्रेंड सेट किया था, और फिर बाद में वो इतना प्लेग की तरह फैला कि आगे हम पढ़ेंगे कि एक घराने के सिवा कोई भी घराना इससे नहीं बचा। और वो कर भी अलैहि सलाम का था। अल्लाह के नबी के हदीस से पता चलता है कि कयामत के दिन अंबिया कराम अपने मानने वालों के साथ उठेंगे तो हजरत लूत के साथ एक भी मर्द नहीं होगा,
यानी कि बेटियां थी, अपना बेटा नहीं था कोई, तो वो बेटियां सिर्फ इनके साथ होंगी। हत्ता के आगे हम देखेंगे कि इनकी बीवी भी इस चीज में, यानी अपनी कौम का साथ देने वालों में शामिल हो गई थी। तो क्या कहा, तो क्या तुम्हारा हाल ये है कि मर्दों के पास जाते हो और हजनी करते हो और अपनी मजलिसों में बुरे काम करते हो? फिर कोई जवाब इस कौम के पास इसके सिवा न था कि उन्होंने कहा कि ले या अल्लाह का अजाब अगर तू सच्चा है। जरा ढिठाई की हद देखिए, कितना यकीन था उनको अपने हक पे होने का, इसीलिए तो ये बात कही होगी ना। अब ये सारी बातें सुनने के बाद नबी की जुबान पे क्या बात आई? अल्लाह से मदद तलब की, क्योंकि ला हौला वला कुव्वते इल्ला बिल्लाह। कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि इंसान कर लेता है, गुजर जाता है उसमें से, लेकिन कुछ चीजें फिर दुआओं से पूरी नहीं होती। तो हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम की इन सारी बुरी हरकतों के बाद अल्लाह से एक दुआ की, रब बिन सुरनी अलल कौमिल मुफसिदीन। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, इन मुफसिद लोगों के मुकाबले में मेरी मदद फरमा। सूरह अनकबूत की आयत नंबर 30 में ये दुआ आप खुद भी देख सकते हैं। अब क्या हुआ, उन्होंने दुआ मांगी, अल्लाह ताला ने उनकी दुआ के साथ क्या किया, अगली आयतों में आता है। और जब हमारे भेजे हुए इब्राहिम के पास बिशारत लेकर पहुंचे, तो उन्होंने उससे कहा, हम इस बस्ती के लोगों को हलाक करने वाले हैं, इसके लोग सख्त जालिम हो चुके हैं। इब्राहिम को तो एकदम किसकी फिक्र हुई? उसका जवाब अगली आयत में, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, वहां तो लूत मौजूद हैं, यानी कि मेरे भतीजे लूत का क्या होगा? उन्होंने कहा, हम खूब जानते हैं कि वहां कौन कौन है, हम उसे और उसकी बीवी के सिवाय इसके बाकी घर वालों को बचा लेंगे। इसकी बीवी पीछे रह जाने वालों में से थी, यह है अल्लाह का इंसाफ। फिर जब हमारे भेजे हुए लूत अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे, तो इनकी आमद पर वो सख्त परेशान और तंग दिल हुए। उन्होंने कहा, ना डरो और ना रंज करो, हम तुम्हें और तुम्हारे घर वालों को बचा लेंगे, सिवाय तुम्हारी बीवी के जो पीछे रह जाने वालों में से है। फिर क्या हुआ, हम इस बस्ती के लोगों पर आसमान से अजाब नाजुल नाजिल करने वाले हैं, उस फिस्क की बदौलत जो ये करते रहे हैं, और हमने इस बस्ती की एक खुली निशानी छोड़ दी है इन लोगों के लिए जो अकल से काम लेते हैं। और क्या हुआ, फिर अजाब इलाही आ पहुंचा, यानी वही हुआ जो इस काम कौम के साथ होना चाहिए। उसका तذکرہ सूरह हूद की आयत 76 में आप देखेंगे। फिर जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम दूर हो गई और औलाद की बिशारत से उनका दिल खुश हो गया, तो उसने कौम लूत के मामले में हमसे झगड़ा शुरू किया। झगड़े से मराज एक क्रॉस क्वेश्चनिंग हुई। हकीकत में इब्राहिम बड़ा हलीम और नरम दिल था और हर हाल में हमारी तरफ रजू करते थे। आखिरकार हमारे फरिश्तों ने उससे कहा, ऐ इब्राहिम, इससे बाज आ जाओ, तुम्हारे रब का हुक्म हो चुका है, अब इन लोगों पर वो अजाब आकर रहेगा जो किसी के फेरे नहीं फिर सकता। और जब हमारे फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे, तो इनकी आमद से वो घबराए और दिल तंग हुए और कहने लगे, आज बड़ी मुसीबत का दिन है। इन मेहमानों का आना था कि उनकी कौम के लोग बेख्तियार इनके घर की तरफ दौड़ पड़े इनके घर की तरफ दौड़ पड़े पहले से वैसे ही बदकारियों के खूगर थे। लूत अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, भाइयों, ये मेरी बेटियां मौजूद हैं, यानी कौम की बेटियां मुराद हैं, औरतें, ये तुम्हारे लिए पाकीज़ा तर हैं, कुछ अल्लाह का खौफ करो और मेरे मेहमानों के मामले में मुझे जलील ना करो, क्या तुम में कोई भला आदमी नहीं? सूरह हूद की आयत 78। आगे सुन लीजिए कौम का जवाब। उन्होंने जवाब दिया, तुझे तो मालूम ही है कि तेरी बेटियों में हमारा कोई हिस्सा नहीं, यानी वी आर नॉट इंटरेस्टेड। अच्छा, तेरी बेटियों में तो हमारा कोई भी हिस्सा नहीं, और तू ये भी जानता है कि हम क्या चाहते हैं। जरा सोचिए क्या चाहते हैं, यानी जब आंखों पे पट्टी पड़ती है ना, तो इंसान को ये सब कुछ समझ ही नहीं आता। लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, काश मेरे पास इतनी ताकत होती कि तुम्हें सीधा कर देता। नोट करिए, आयतें आपके सामने,
मैं कोई एक्स्ट्रा लफ्ज नहीं बोल रही, सिर्फ कुरान का तर्जमा आपको दे रही हूँ, ताकि आज आपको अगर ये समझ आ जाए कि ये बातें कुरान में इतनी डिटेल से की, और इस साल के दौरे कुरान में मैंने 2 से 3 दफा ये बात दोहराई कि पूरे कुरान में हर चंद सफ़ों के बाद कौमे लूत का तस्करा है, क्योंकि अल्लाह को पता था कि एक वक्त आएगा ये लोग इसको बुराई नहीं हक समझकर इसका दिफा करते हुए दिखेंगे। तो बिल्कुल यहाँ भी वही अंदाज दिख रहा है। क्या कहा हजरत लूत ने, काश मेरे पास कोई ताकत होती, या फिर देखिए ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्ला। बंदा जब दुनिया में कुछ चीज़ों में पूरी कोशिश के बावजूद बेबस हो जाए तो वो इस कलमे को समझ ले कि अब वक्त आ गया है कि मैं दिल से शऊर से ये बात कह दूं कि मैं ये काम कर नहीं सकती अल्लाह ताला आपकी आपकी मदद के बगैर। तो क्या कहा कि मैं तुम्हें सीधा कर देता, या कोई मजबूत सहारा ही होता कि इसकी पनाह ले लेता रुकने शदीद। तब फरिश्तों ने उससे कहा कि ऐ लूत, हम तेरे रब के भेजे हुए फरिश्ते हैं, ये लोग तेरा कुछ भी ना बिगाड़ सकेंगे, बस तू कुछ रात रहे अपने अहलो याल को लेकर निकल जा, और देखो तुम में से कोई शख्स पीछे पलट कर ना देखे, मगर तेरी बीवी साथ नहीं जाएगी, क्योंकि इस पर भी वही कुछ गुजरने वाला है जो इन लोगों पर गुजरना है। इनकी तबाही के लिए सुबह का वक्त मुकर्रर है, सुबह होते अब देर ही कितनी है। अंदाज देखिए, अलैहिस सुबह भी करीब, और अब वो वक्त आ गया। फिर जब हमारे फैसले का वक्त आ पहुंचा तो हमने इस बस्ती को तलपट कर दिया, यानी अपसाइड डाउन कर दिया, और इस पर पकी हुई मट्टी के पत्थर ताबड़तोड़ बरसाए, जिनमें से हर पत्थर तेरे रब के हाँ निशान जदा था, और जालिमों से ये सजा कुछ दूर नहीं। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुबहाना ताला ने इस कौम को इतना, अल्हम्दुलिल्लाह, इतना डराया, इतनी इनको दी। हजरत लूत जैसे शख्स के साथ उनका मामला हुआ, लेकिन आप देखिए कितना भी समझदार इंसान क्यों ना हो, कितना अच्छा बंदा इंसान के पास हो, लेकिन जब अकल मारी जाती है ना तो आम बात भी समझ नहीं आती। अल्लाह ताला ने लूत अलैहि सलाम को हिकमत और इल्म अता फरमाया। कि ये ना कोई सोचे कि हजरत लूत अलैहि सलाम ने उनको सही तरह से तबलीग नहीं की, जैसे आज भी बहुत सारे लोग इसी तरह की बातें करते हैं कि जी दीनदारों को बात करनी नहीं आती, और इन्होंने ये कह दिया, मैं तो अपने बच्चे को लेके गई थी, उन्होंने ये किया वो नहीं किया। तो हजरत लूत के साथ ऐसा नहीं, बल्कि वो कैसे थे, सूरत अंबिया क्या 74 में आता है, वो इल्मा व नजैनाहु मिनल करियति कानत तामल तामलुल खबाइस इन्नहुम कानू कौम सौइन फासिकीन। और लूत अलैहिस्सलाम को हमने हुक्म और इल्म बख्शा, और उसे उस बस्ती से बचाकर निकाल दिया जो बदकारियां करती थी, तर हकीकत वो बड़ी ही बुरी फासिक कौम थी। और आपको पता है कि लूत अलैहिस्सलाम की रिश्तेदारियां वालों में किसी को ये कुर्बत फायदा ना दी गई, क्योंकि लूत से कराबतदारी कुछ काम ना आई, और कराबतदारों में सबसे करीबी ताल्लुक आमतौर पर शौहर का बीवी से होता है। इनकी बीवी का क्या मामला था, सूरह तहरीम की आयत नंबर 10 देख ली, मसलल्लज़ीन कफरु इमरात नूहिं व इमरात लूत कानता तहता अब्दैन मिन इबादिना सालिहैन सालिहैन फखानतहुमा फलम युग्निया अन्हुमा मिन अल्लाहि शैया वकील अदखुला। पूरे तस्निया के सीखे हैं इस आयत में, किसी को एग्जाम्पल देनी हो कभी तो ये बेस्ट आयत है। क्या कहा, कील अदखुला हुलन नार अमाल दाखिलीन। अल्लाह काफिरों के मामले में नूह और लूत अलैहिस्सलाम की बतौर मिसाल पेश करता है। वो हमारे दो साले बंदों की जौजियत में थी, मगर उन्होंने अपने इन शोहरों से खयानत की, और वो अल्लाह के मुकाबले में इनके कुछ भी काम ना आ सके। दोनों से कह दिया गया कि जाओ आग में जाने वालों के साथ तुम भी चली जाओ, यानी जब बंदे के अमल बुरे होते हैं ना
तो अच्छे लोगों का साथ, अच्छे शौहर का साथ, अच्छी बीवी का साथ भी ऐसे लोगों को फायदा नहीं देता, तो फिर ऐसे वक्त में अल्लाह से मदद तलब की हजरत लूत ने, और ये दुआ जो आपको जुबानी याद करनी है, इस दुआ में आप देखिए क्या है। सूरह शुरा की आयत नंबर 169 और 179 में ये दुआ है, रब्बी नजीनी वाहली मिम्मा या मलून व नजना हुआ अहलहु अजमाइन। ऐ परवरदिगार, मुझे और मेरे अहलो याल को इन बदकरदारियों से निजात दे, आखिरकार हमने उसे और इसके सब अहलो याल को बचा लिया। क्या पता चला कि अल्लाह ताला दुआओं को सुनते हैं। अब जरा सा इस दुआ का खास रूप, ये जो लफ्ज है ना कि रब्बी नजीनी, पहले तो मुझे बचाए इस बुराई से, फिर मेरे घर वालों को। अब ये हमने कुरान की मुख्तलिफ आयात को हल्का सा दोहराया है, चंद बातें नोट कीजिए हजरत लूत के नाते से, और फिर बाकी वक्त हम आज के दौर में जो है और जो हमें करना है उस पर बात करेंगे। तो जैसे कि हमने इस तर्जमे में देखा कि हजरत लूत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, वो जिस कौम की तरफ पैगंबर बनाकर भेजे गए, वो दरियाए उर्दन के किनारे जनूबी शाम यानी साउथ एरिया था, सौदर्न एरिया सीरिया का, वहाँ बात थी, बहुत खुशहाल कौम थी। इस कौम की खुशहाली इस क्वैश परस्ती की तरफ ले गई, जैसा कि अमूमन होता है, हत्ता कि इन लोगों में बेराह रवि इतनी बढ़ गई कि उन्होंने अपनी शहवानी ख्वाहिशात की तस्कीन के लिए हम जिन्स परस्ती के तरीके अख्तियार किए। पैगंबर ने इसको खुली बेहयाई करार दिया, इससे डराया, लेकिन वो नहीं माने। तो इस सारे किस्से की रोशनी में आज के दौर में जो चीज़ हम अपने इर्द गिर्द बहुत देख रहे हैं, ख़ास तौर पे पूरे का पूरा वेस्ट और वेस्ट में से भी यूरोप, ऐसे हकूक के झंडे उठाकर खड़ा नजर आ रहा है कि अगर ये चीज़ ना हुई तो ये हो जाएगा और वो ना हुई तो ये हो जाएगा। बहुत सारे लोग इसको फितरी तरीका, फितरत की बात कहते हैं, हालांकि अल्लाह के नबी के सहाबा कराम के अकवाल हमें मिलते हैं, और वो क्या है कि हमें अगर कुरान में इस अमल के बारे में ना बताया जाता तो हम तो कभी मानते भी ना कि ये मुमकिन भी है, बिकॉज ये बहुत 100% आप कह सकते हैं कि गैर फितरी फेल है। देखिए, खाना खाते हुए कोई मुंह में चम्मच डालने की बजाय कान में डालने लग जाए तो उसको क्या कहेंगे आप? जरा सी उसकी अकल पे आपको हैरत होगी ना। इसी तरह से आप देखिए कि जो भी जिस्म के उसको अल्लाह ने काम दिया है उसके मुताबिक अल्लाह ने हमें कुछ बॉडी पार्ट्स भी दिए हैं। कायनात के लिए अल्लाह ताला की एक प्लानिंग थी, इसी स्कीम को कुरान इस्लाह कहता है। इस्लाह के खिलाफ चलने का नाम फसाद है। ये पूरी कायनात जो है ना, इसके इवन सूरज चांद सितारे, जानदार पे जानदार चीजें इसी इस्लाह के रास्ते पे चल रही हैं। सूरज चांद सितारे क्यों इतने मुतमईन है? क्योंकि वो इस्लाह पे हैं। ये सिर्फ इंसान है जो अपनी आज़ादी का गलत फायदा उठाता है और फितरत के रास्ते के खिलाफ अपना रास्ता बनाता है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम इसी किस्म के एक फसाद में मुबतला थी। सवाल ये है कि अल्लाह ने एक इंसान के अंदर जिन्स का या सेक्स का जज्बा क्यों रखा है? तो जिन्सी ताल्लुक का फितरी तरीका क्या है कि औरत और मर्द बाहम शौहर और बीवी बनकर रहें? यह है इस्लाह का रास्ता। इसके बरक्स अगर ये हो कि मर्द और औरत बगैर निकाह के रहें, नंबर एक, जो आज से 15 20 25 साल पीछे जाए तो था, उस दौर की बेहयाई या बुराई या औलाद का बिगाड़ यही था कि एक लड़का लड़की के साथ शादी के ताल्लुक के बगैर इंटरेस्टेड हो गया। उसमें भी सत्ता गंदगी नहीं थी, बस लाइकनेस होती थी, दिल में ख्याल है, जज्बात है, गानों में फिल्मों में भी इसी को प्रमोट किया जाता था। थोड़ा सा वक्त आगे बढ़ा तो वो लव चाइल्ड में बदला, और फिर उससे आगे बढ़ रहे तो लोगों ने कहा नहीं, शादी का इरादा है, इसीलिए तो मेरा बेटा एक लड़की के साथ रहता है, उसको जरा वो देख रहा है कि वो मेरे लिए अच्छी होगी नहीं। ये वो कहते हैं ना कि जो ना खूब था वही खूब हुआ, कि गुलामी में बदल जाता है कौमों का जमीर। होते होते आज क्या हो गया? अब एक लड़का अगर एक लड़की के साथ दिखे ना तो कहते हैं ओल्ड फैशन,
पेंडू, हाँ, इसको अकेली नहीं है। और एक लड़का अपनी माँ से कहता है, मैं फलां लड़की को पसंद करता हूँ, आप उससे मेरी शादी करा दें। तो माँ बड़े फख्र से कहती है, देखा मेरा बेटा कितना नेक है, उसे लड़की चुनी है। बिलीव मी, आज माँ बाप में से अक्सर को ये गम पड़ा हुआ है कि कल कोई मेरा बच्चा किसी लड़के के साथ मुझे शादी पे मजबूर ना कर दे। और लड़के की लड़के से शादी पहले एक्सपेक्टेड थी, अब एक्सेप्टेड हो गई। फ्यू इयर्स बैक अगर आप जाकर देखें तो आप देखते हैं कि चर्चों ने इसको प्रमोट करना शुरू कर दिया। पहला पादरी, सबको याद होंगी ये सारी कहानियां, हाँ बिल्कुल उन्होंने किया। और आज तो दुनिया के कितने मुल्कों ने अपने कानून में, लॉ में इसको ना सिर्फ ये कि एक्सेप्ट किया बल्कि ऐसी शादियां हुई। और जो सबसे बड़ा फितना इस वक्त है ना, जब कोई चीज लीगली अलाउड हो जाती है ना तो वो हक बन जाती है, जैसे विमेन राइट और लेबर्स राइट, ये कुछ कर करा के। बिल्कुल इन्हीं सारी चीज़ों को अगर आप सामने रखें तो आज का वो दौर हो गया कि इस चीज़ को बहुत ज़्यादा बड़ा बना दिया गया और इसके ऊपर आज बात करना मना। आपने चंद लफ्ज़ सुने होंगे, एल से शुरू कर ले, जी से शुरू कर ले, बी उसमें आ जाएगा, कुछ भी आ जाए सबको पता। हमारे बड़ों ने तो कभी सुना भी नहीं था। आज इस पे बात करना गैर कानूनी और इस ताल्लुक को कायम करना कानूनी हो गया। कुरान इन आयात में इसको फसाद कहता है। इस्लाम में एक ही तरीका है, शौहर और बीवी, मतलब सारे मुआशरे के सामने कन्फेस करके ऐलान के साथ एक दूसरे के लिए हलाल हों, ताकि कल वो एक दूसरे के साथ चलते दिखें तो किसी के जहन में कोई गलत सवाल ना आए। और इसके बरक्स अगर मर्द मर्द या औरत औरत के दरमियान जिनसी ताल्लुक कायम हो तो ये है मुसरिफ होना, अल्लाह की हदों से गुजरना। इसी को फिर फसाद कहा गया। हजरत लूत पर सिर्फ करीब के चंद लोग जो ईमान लाए थे और बाकी पूरी कौम हवस परस्ती का शिकार हो गई, अल्लाह ने खसकम पाक कहकर पूरी कौम के ऊपर अपनी पकड़ रखी। अब ये तो थी हजरत लूत की कहानी। आज के दौर के माँ बाप, और ये खास तौर पे जो दुआ हमारे सामने है, इसको याद कीजिए कि रब्बी नजिनी वाहली मिम्मा यामलून। आज ये दुआ मांगने की जितनी जरूरत है शायद ही कभी इससे पहले थी। आज के माँ बाप और उस्तादों और मुरब्बीन और इसी तरह जो भी किसी भी जगह इंसानों की इसलाह के लिए बैठे हैं, उनको इस मौजू पे बात करने की जरूरत है। और कई जगह तो अब ये हो गया कि इसको लोगों ने एक हक समझकर कबूल करना शुरू कर दिया। तो याद रखिए कि इस नस्ल के वालदैन हो आप में से कुछ, या आप खुद हैं यंगस्टर हैं, मेरी इस बात को सुनने वाला कोई यंग भी हो सकता है, कोई ओल्ड भी हो सकता है। और याद रखिए, बाहर का माहौल किसी भी चीज़ को अच्छा या बुरा बना देता है। तो हम सबको ज़रूरत है कि हम अपनी ग्रूमिंग करें, कौन लोग करते हैं, कैसे करते हैं, इसका शिकार कौन क्यों बनता है, इस सारे को सामने रखे। तो इस वक्त हमें सेल्फ ग्रूमिंग भी करनी है। हो सकता है इसमें किसी को अपने अंदर कोई ऐसे रुझानात दिखे, ये भी शुरू से ही रहा। आज तो ये बात एक खुल के सामने आ गई, ढका छुपा तो ये मामला हर दौर में रहा, लेकिन चूंकि ये कौम पूरी की पूरी इसमें आ चुकी थी तो अल्लाह ने इनको तबाह कर दिया। आज इंग्लिश के एक लफ्ज़ में, हमारे यहाँ एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है बहुत, ग्रूम, ग्रूम करना। आपको पता है कि घोड़ों की देखभाल करने और उनके सुधारने वाले को ग्रूम कहा जाता था, और धुला के लिए भी लफ्ज़ ग्रूम आ गया। वही लफ्ज़ जो पहले एक जगह आपको घोड़ों का टेक केयरर के लिए ग्रूमर था, आज आपको ग्रूम धुला के लिए आया। पता क्या चला कि लफ्ज़ वही हैं मगर मुकाम बदलने से उनका मानी बदल जाता है। तो जितना ज्यादा आप लोगों से जिस बात को जैसे सुनेंगे ना, आपको वो बात वैसी रहेगी। तो आज के पेरेंट्स के लिए खास तौर पे ये बात बहुत जरूरी है, बचपन से अपने बच्चों को नजर में रखिए। बच्चों को आप खिला रहे हैं, पिला रहे हैं, आपको अपने बच्चों के साथ मोहब्बत है, इसमें कोई शक नहीं है,
लेकिन इस सारे के साथ साथ हम सबको अपने बच्चों की जिनसी तरबियत भी करने की ज़रूरत है। और इसके अंदर आमतौर पे आप देखिए, जब प्यूबर्टी की एज आने होती है, जब कह लीजिए कि जिस्म में तब्दीलियाँ आती हैं, बलूगत की उम्र करीब होती है ना, तो उस वक़्त तो ये बहुत ही अहम हो जाता है। आज बहुत सारी चीज़ें हमारे इर्द गिर्द हैं जिसकी वजह से हम अपने आप को, अपने मुल्कों में देखें तो लफ्ज़ को एजुकेशन, को एजुकेशन क्या है, सारे फसाद की जड़ है। एक छोटी सी चीज जिसको आप बहुत नॉर्मल समझते हैं, बात में वो कैसे बन जाती है, अगर आप इसको समझें तो। आज हमारे अपने ही मुल्कों में जो हालात है, मैं एक आर्टिकल छोटा सा आपको जल्दी से पढ़ के सुना दूं कि मेरी बातें ना आपको लगे कि ये शायद एग्जेजुरेशन है, लेकिन आज हमारे अपने स्कूलों में, अपने कॉलेजों में जो नाखूब से खूब का सफ़र शुरू हुआ, उसमें आज ये खराबी भी आ गई। हमारे तालीमी इदारों का हकीकी अक्स क्या है, ये नाम है इस तहरीर का। यूनिवर्सिटी में तमाम तलबा, लड़के हों या लड़कियां, सब मिच्योर होते हैं, अच्छे बुरे और फ़ायदे नुकसान का फ़र्क बखूबी जानते हैं। यानी इस एज तक बंदा बच्चा तो नहीं रहता ना, जो अपना कैरियर चूज करके यहाँ पहुँचे, और ज़ाहिर है उसको इतना पढ़ना है तो वो बेवकूफ़ तो नहीं होगा ना। तो बिल्कुल ये वो वक्त होता है कि वो समझदार होते हैं। इस लेवल पर कोई एक दूसरे को तंग नहीं करता, या जो भी कपल यानी के जोड़े बनते हैं वो दोनों की बाहमी रजामंदी से बनते हैं। दोनों एक दूसरे के साथ कुछ वक्त गुजार कर दो तीन जूस कॉर्नर यानी जूस कॉर्नर्स पर जूस पीने और कुछ होटलों पर खाना खाने के बाद ही एक दूसरे को अपना सब कुछ सौंप देते हैं। यहाँ आगाज हमेशा दोस्ती की आड़ में होता है, क्योंकि यहाँ दोनों ही समझते हैं कि दोस्ती करने में कोई हर्ज नहीं। लेकिन ये एक हकीकत है क्या कि दो मुखालिफ जिन्स अच्छे दोस्त भी हों तो फिर भी जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पर एक दूसरे को कशिश महसूस करते हैं एक दूसरे के लिए। यहाँ पर कुछ लोग मजबूत होते हैं और अपने आप पर काबू रखते हैं, और वो इन चीज़ों में भी पढ़कर अपने शहवानी जज्बात को काबू में रखते हैं, और वो रिश्तों को साफ रखते हुए जाते हैं, लेकिन ये आटे में नमक के बराबर है। कल रात हम कहीं बैठे थे और कुछ बात चल रही थी, तो वहाँ एक सिस्टर थी जो यहाँ की एनालिस्ट थी, और उन्होंने कहा कि जो बात मेरे होश गुम करा रही है, अब फिगरेटिकली यानी जिसको आप कहते हैं कि स्टेटिस्टिकली ये बात प्रूव हो रही है कि सिर्फ फ्यू परसेंट यंग्स शादी से पहले इस रिश्ते से या इस तजुर्बे से गुजर चुके होते हैं, यानी ऑलमोस्ट हर एक को इसी में इन्वॉल्व किया जा रहा है। और याद रखिए कि ज़्यादातर जोड़े जिस्मानी ताल्लुकात में मुबतला हो जाते हैं। यूनिवर्सिटी लेवल पर कोई किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं करता, यह सब कुछ दोनों फरीकैन की बाहमी रजामंदी से होता है। कुछ शहरों के नाम भी हैं, लाहौर, फैसलाबाद, इस्लामाबाद, कराची, मुल्तान और बहावलपुर जैसे बड़े बड़े शहरों के रेस्टोरेंट हों, गेस्ट हाउस हों और होटल हों। अगर रात के किसी पहर में विजिट करें तो मालूम होगा यहाँ पर मौजूद नौजवान जोड़ों में से 80% यानी 80% से ज़्यादा का ताल्लुक शहर की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ और मेडिकल कॉलेजेस से होगा। आप मुख्तलिफ पिज़्ज़ा शॉप, जूस कॉर्नर का विजिट करें तो आपको यहाँ यूनिवर्सिटी की क्लासेस यानी जिधर उनको भेजा जाता है उनको छोड़कर डेट पर आने वाले नौजवान जोड़ों का एक जमे गफीर मिलेगा। और 50 रुपये वाला जूस का ग्लास आपको 200 रुपये का मिलता है। 30 मिनट तक कोई पूछने नहीं आता, 30 मिनट के बाद आपको एक और ऑर्डर करना पड़ता है। यानी ये नहीं कि यहाँ आके बैठ गए हो, हर 30 मिनट के बाद कुछ खरीदो, ये मुराद है। यहाँ अंदर कुर्सियों की जगह सोफे लगे होते हैं, यहाँ का पूरा माहौल बना होता है, आप जो चाहें मर्जी वो कर सकते हैं। और ये कहना कि यूनिवर्सिटी लेवल पर लड़कियों को जिनसी ज्यादती या दरिंदगी का निशाना बनाया जाता है सरासर गलत है। या नौजवान कपल शादीशुदा जोड़ों की तरह ज़िंदगी बसर करते हैं, और पूरी क्लास बल्कि पूरे डिपार्टमेंट को खबर होती है कि कौन से वाली किसकी है और कौन से वाला किसका है।
आप इन बड़े शहरों में अगर शॉपिंग मॉल्स का विजिट करेंगे तो मालूम होगा कि नौजवान जोड़े एक दूसरे के हाथ में हाथ डालकर या कमर या कंधे पर हाथ रखकर खरीदारी करने के लिए निकले होंगे, जिनमें से ज्यादातर का ताल्लुक मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज से होगा। पार्क में जाएं तो बहुत सारी तितलियां कुछ परवानों के साथ चिपक कर या ये कहकर इनकी गोद में बैठी मिलेंगी कि आपको इससे क्या लेना। इसी तरह यूनिवर्सिटीज का अगर विजिट करें तो रात को गर्ल्स हॉस्टल्स और बॉयज हॉस्टल से बहुत सारे लड़के और लड़कियां गैर हाजिर मिलेंगे। क्या बताऊं मैं आपको इससे ज्यादा, यानी ये वो है जिसको कहते हैं कि अपना कपड़ा उठाओ तो बंदे की बेइज्जती है, दामन उठाएंगे तो आपका अपना पेट ही नंगा होगा। आप कहेंगे अच्छा फिर होश, ये सारे मामले उधर हैं तो हम अपने बच्चों को क्या करें, किधर भेजें? आपको हैरानगी होगी कि बेहयाई और गंदगी इतनी बढ़ चुकी है कि जब यूनिवर्सिटीज और हॉस्टल्स के बच्चे बच्चियां गायब होते हैं तो वो किधर से मिलते हैं? गेस्ट हाउसेस में, होटल्स में, और बहुत सारे होटल हैं जो 1 घंटे के लिए और 2 घंटे के लिए मिलते हैं। ऐसे कपल्स को कमरे फराहम किए जाते हैं और ऐसे लगता है कि ये हॉस्टल बने ही इसलिए। और फिर सोने पे सुहागा ये कि इन सारे होटलों को बड़े बड़े पुलिस अफसरान, ब्यूरोक्रेट और बड़े बड़ों की पुश्तपनाही हासिल है, भत्ता लेते हैं हर हफ्ते महीने में, और फिर इसकी वजह से उनको ये काम करने देते हैं। अभी तो हमने मीडिया को नहीं छेड़ा, अभी तो हमने इससे बढ़कर नहीं देखा। बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज में जब उस्तादों और शागिर्दों के ताल्लुकात बिगड़ गए, जो ड्रेसअप होकर हमारी बच्चियां जाती हैं, आप कहते हैं वेस्ट गंदा है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन वो ये तो नहीं दावा करते ना कि हमें साफ होना, उनके लिए तो ये सोके है। आज हम मुसलमानों के अपने बच्चे वेस्ट में रहें या साउथ में रहें या नॉर्थ में रहें, क्या आज हम अपनी आंखों से ऐसे नहीं देख रहे? कितनी बच्चियां घरों से आती हैं हिजाब पहन के आती हैं, फिर बाद में उनको हिजाब को उतार के पर्स में रखती हैं और क्लासों में जाते वक्त हो सकता है गले में भी दुपट्टा ना रहे, और जब बाप भाई के आने का वक्त होता है तो वो सब निकाल कर पहन लिया जाता है। और ये टाइट्स का जो बवाल है, ये शॉर्ट शर्ट्स है, ये सब क्या है? माँ बाप के सामने नहीं बच्चियां निकलती घरों से? तो याद रखिए, औरत, औरत का जिस्म, औरत का लिबास, चाहे वो फैशन हो या अपना खुद अपनी खूबसूरती दिखाना हो, ये खुल्लम खुला दावत है। फिर फिक्रे नहीं कसे जाएंगे तो क्या होगा? और अभी तो मैंने म्यूजिक कंसर्ट्स की बात ही नहीं की, कल्चरल फेस्टिवल्स की बात नहीं की, इवनिंग डिनर और एनुअल डिनर्स की बातें नहीं की, अभी हमने रक्स और मुजरों की बातें नहीं की, अभी हमने कोई इससे ऊपर बढ़कर नहीं देखा, और जो वहाँ गाने चलते हैं हमने उसकी बात नहीं की, और अभी हमने ड्रग्स की बात नहीं की। अभी तो हमने बहुत रोना है, अभी बहुत रोना है, क्योंकि हमारी ये नस्लें जिस तेज़ी से तालीम के नाम पे खास तौर पे अनपढ़ और जाहिल बनते जा रहे हैं, बिलाहर कई नशे के आदि, एडिक्टेड, जिस्म फरोशी होती। और 2 दिन पहले हमारे इमाम ने इधर मस्जिद में बताया था पढ़ के कि इस वक्त हमारे बच्चे अपनी नेकेड पिक्चर्स अपलोड कर करा के रातों रात करोड़पति हो रहे हैं। ऐसे माशरे में मच्छर जैसा काम करने वाले गैंग्स इस वक्त सरगर्म है कि छोटे बच्चों को अकल तो होती कोई नहीं, पैसे ही चाहिए। और एक बच्चे के बारे में तो खुद एक माँ ने बताया कि उसके दोस्त के साथ ये हुआ कि उसको किसी काम पे किसी ने कहा कि ये काम इधर से, ये चीज ड्रग्स थी कोई, कि ड्रग्स यहाँ से लेके जरा उधर जाके छोड़ाओ, क्योंकि बच्चों के हाथ इसलिए कराते हैं कि पुलिस उनको देख नहीं पाती, ज्यादा नजर नहीं रखती, तो हम तुम्हें इतने हजारों देंगे। तो उस बच्चे को जब एकदम कैश में इतने हजार नोटों की दथियां मिली, जब वो घर आया तो उसको फिक्र लगी क्या मैं क्या करूं, और बिलाखिर उसने कहा कि मैंने फ्लश में जाकर, यानी बाथरूम में जाकर फ्लश कर दिए वो नोट, कुछ रख लिए बाकी कर दिए कि मेरे अम्मी अबू को पता ना लग जाए। हम कहाँ जा रहे हैं? वक्त हमारा पूरा हो जाता है, हमारा दर्द नहीं पूरा होता। अभी इस मौजू पे बहुत है, और इस पे मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मेरा लास्ट 6 मंथ पहले इस पे पूरा एक लेक्चर दिया था, बेहूदगी, गंदगी, खराबी। और अभी तो हमने बस को छेड़ा ही नहीं है, अभी तो हमने इस पे गवर्नमेंट के, हुकूमतों के जो एजेंडे हैं उस पे बात नहीं की। आपका मेरा काम क्या है? रात की इन घड़ियों में दुआएं मांगे कि
हे मेरे मालिक, मुझे और मेरे बच्चों को बचा। आज का तदब्बुर करते हुए, अल्लाह की इन कुदरतों पे गौर करते हुए, देखते हुए दुआ करें कि अल्लाह तू आसमान को तलब होगी, अल्लाह ताला आपको जरूर बचाएगा। पर इन चीजों पे सोच डेवलप कीजिए, पेरेंट्स में अवेयरनेस लाइए, बच्चों में लाइए। यानी यहाँ बैठकर तो वो बातें बयान ही नहीं की जा सकती जो गंदगी है। तो आज इन ताक रातों में और इन जुफ्त रातों में आपके जो भी रात है, आज हमारे इंडिया पाकिस्तान के साथ के लाइफ में, तो वहां ताक रात है, ये 23rd नाइट, इसको पकड़ लीजिए। अल्लाह ताला ने इसमें भी बरकत रखी है। हमें कई कुरान कहते नहीं, कई अहादीस से इशारे मिलते हैं जिसमें हमारे सलफ साले इनमें से अक्सरियत कहते थे कि ताक रात 23वीं रात को होती है। कुछ ने कहा कि रोटेट हो जाती है, कुछ ने कुछ कहा, लेकिन वो हो ना हो, आप अपने इस वक्त को अल्लाह की रजा की तलब के साथ अपने बच्चों के लिए और उनकी नजरों की पाकी के लिए दुआएं करें। इस पे बहुत कहने की जरूरत है, लॉट मोर नीड टू बी डन। क्योंकि आज हम अगर इस माशरे में अपने बच्चों को ये सब कुछ नहीं दे सकेंगे, तो याद रखिए कि उसके बाद जो हो रहा है, और हम उससे अपने आप को बचा नहीं सकेंगे। तो 23वीं रात के बारे में इमाम अबू दाऊद से एक रिवायत आती है, और वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी अब्दुल्ला बिन उनैस जोहनी से एक रिवायत है, कहते हैं कि मैंने कहा, अल्लाह के रसूल, एक गैर आबाद जगह पर मेरा घर है, मैं इसी में रहता हूँ, और अल्लाह की तारीफ ये है कि वहीं नमाज भी पढ़ता हूँ। आप मुझे कोई कैसी रात बता दें कि मैं इसमें इस मस्जिद में आया करूँ। यदि रोज नहीं आ सकता तो एक रात आऊँ, दूर हूँ, किस में आऊँ। तो आपने फरमाया 23वीं शब को आया करो। मोहम्मद बिन इब्राहिम कहते हैं, मैंने अब्दुल्ला बिन उनैस के बेटे से पूछा, तुम्हारे वालिद कैसे करते थे, यानी सहाबी का अमल क्या था। तो उन्होंने कहा, जब असर पढ़नी होती तो मस्जिद में दाखिल हुए, फिर किसी काम से बाहर नहीं निकलते, यहाँ तक कि फजर पढ़ लेते, फिर जब फजर पढ़ लेते तो अपनी सवारी मस्जिद के दरवाजे पर पाते और इस पर बैठकर अपने इलाके को वापस आ जाते। जी, इससे ही रिवायत है सुनन अबी दाऊद में 1380। नासिरुद्दीन अलबानी ने भी इसको सही कहा। इसी तरह और भी रिवायात इस पे हमें मिलती है। हजरत माविया कहा करते थे कि लैलतुल कद्र 23वीं रात है। इसी तरह से हजरत आयशा सिद्दीका अपने घर वालों को 23वीं रात को बेदार करती थी। ये भी अल मुसनफ इब्ने बी शैबा की रिवायत है, 8687। और हजरत इब्ने अब्बास का अमल क्या होता था, 23वीं रात को घर वालों को पानी के छींटे डालकर बेदार करते थे। इसी तरह मामर एक रावी गुजरे, तो वो कहते हैं कि यूब यख्तसिलु फी लैलति सलास 20, क्या करते थे कि एक बुजुर्ग का अमल बता रहे हैं अय्यूब, वो 23वीं रात को गुसल करते और खुशबू लगाते। तो बहरहाल इख्तलाफ तो है कि कौन सी रात है, लेकिन हमें तो इतना पता है कि हमने इस रात की कदर करनी है। अल्लाह ताला आपसे मुझसे राजी हो, अपने लिए भी दुआएं मांगी और अपने बच्चों के लिए भी। कल रात ना सिर्फ ये है कि हमारा यही टाइम जिस पे हमारा ये सेशन है ये होगा, इससे थोड़ा पहले यानी यूएसए ईस्टर्न टाइम के मुताबिक between 1 to 3 दर एक मस्जिद में हमें इनवाइट किया गया कि वहाँ आकर एक लाइव लेक्चर हो। तो मेरे दिल में था काफ़ी देर से कि सूरत कद्र की थोड़ी सी इन डेप्थ स्टडी करवा दूँ, तो इंशाल्लाह 1 से 3 के बीच में होगा। तो आप अपने हिसाब से दिन में रखिए कि वहाँ के माहौल पे डिपेंड करता है, तो लेट से लेट भी हुआ तो 1:30 से ऑनवर्ड हम कल एक और सेशन, नाइट सेशन लेने वाले हैं, कुछ बातें उसमें होंगी। अल्लाह ताला आपसे मुझसे राजी हो, और अल्लाह की खुशनुदी रजा के लिए जो काम करेंगे अल्लाह ताला उसमें आपकी मदद करेगा। आइए अब चंद मिनट की दुआ करके आज यहाँ से उठते हैं। या अल्लाह हमारी नस्लों को इस गंदगी से बचा, या अल्लाह हमारे मर्दों की नजरें पाक कर दे, हमारी औरतों की नजरें पाक कर दे। तू जानता है किसकी वजह से आज कितने घर बर्बाद हो रहे हैं। शादीशुदा मर्द जब इस गंदगी में पड़ जाते हैं, उनको अपनी पाक साफ बीवियों में कोई कशिश महसूस नहीं होती, और वो अपनी बीवियों को छोड़कर बेहूदगी की तरफ आ जाते हैं। और या अल्लाह तू जानता है कि आज बच्चे जब अपने बापों के ये गंदे काम देखते हैं, तो उनमें और उनके बच्चों में कितने फासले हो रहे हैं। ऐ अल्लाह हमें तौफीक दे, हम अपनी जिंदगी से, अपने घरों से, अपने लाइफस्टाइल से हर वो चीज निकाल दें कि जिससे कोई इसका शायबा भी पड़ता हो। और या अल्लाह आने वाले फितनों से बचा,
हमारी नस्लों को और हमें और वो बाकी सारे जो लोग हैं जिनको तूने इसमें आजमाइशों में डाला है, या अल्लाह उनकी हिफाजत फरमा। आज बड़ी ही बड़ी शख्सियात जो माजी की और मुस्तकबिल की कह लें कि सोचों के साथ दुनिया में मीडिया स्क्रीन पे लोगों के आइडियल थे, आज उनकी नस्लों के साथ क्या हो रहा है कोई ढकी छुपी बात नहीं है। ऐ अल्लाह तो हम सब को इस बुराई से बचा। हर वो गंदगी का तरीका जो ला तक़रबुल ज़िना में आता है हमारे घरों से निकाल दे। ऐ अल्लाह जो तूने कुरान खोल खोल कर बता दिया कि मैंने ना सी मैं यशरी लहुल हदीस, कहीं यश तरी के लफ्ज आते, कहीं कुछ आते, अपने हाथों से खरीदते हैं वो सामान उन सब से जिससे बेहयाई पहले। अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम अपने बच्चों की आज़ादी के नाम पे या उनके हक के नाम पे या उनके गिफ्ट्स के नाम पे उनको ऐसे गैजेट और ऐसी बड़ी बड़ी चीज़ें ना दिलाएं कि जिसके लिए उनका गुनाह करना आसान हो। हमें अपने बच्चों के इंटरनेट और उनके मीडिया के इस्तेमाल को बेहतरीन तरीके से ट्रैक करने वाला बना। और सबसे बड़ी बात, दुनिया की चीज़ें तो जो भी होंगी वो तो होंगी, लेकिन ऐ अल्लाह तो तौफीक दे कि हम अपने बच्चों के अंदर ईमान भर सके। ये कुरान ही इसका रास्ता है। इन छोटी छोटी महफिलों में, ये छोटी छोटी चीज़ों में अपने बच्चों को शामिल करें, खुल के बात करें उनके साथ। आप ऐसा अंदाज रखें कि जिससे वो आपसे घबराने डरने के जो अपनी बात करें, कोई दोस्त ऐसा हो सकता है उसे दूर करें, और बहुत कुछ है। आज तो आपको पता है कि कुछ उस्तादों का काम ये बन चुका है कि अपने स्कूल के चुने हुए चीदा चीदा बच्चों को उठाया जाए, और आपको तकलीफ तो होगी लेकिन ये सच है। इस वक्त वेस्ट में मुस्लिम बच्चे बच्चियों को एक टूल के तौर पे इस्तेमाल करके ये साबित किया जा रहा है कि ये फितरी जज्बे मुसलमान जबरदस्ती अपने बच्चों से निकालते हैं, और ऐसे माँ बाप को जेलों में और ऐसे बच्चों को अपनी कस्टडी में लिया जा रहा है। अल्लाह ताला हम सबको इन फितनों से बचाए। आप भी दुआएं मांगिए। जजाकुमुल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम।